रिश्ता मेरे ख्वाजा का। और ये भी शेर समाप्त कर ले। या रसूल अल्लाह सदाबाद सदाबाद। रहमत आला के घर से है रिश्ता मेरे ख्वाजा का। और ये सबसे अच्छा शेर इस कलाम का कह दे यहाँ गरीब नवाज। कब्र में जब दफनाना मुझको ऐ मेरे अहबाब सुनो। कब्र में जब दफनाना मुझको ऐ मेरे अहबाब सुनो। कि कब्र में जब सरहाने पर रख देना शजरा मेरे ख्वाजा का। मेरे सरहाने पर रख देना शजरा मेरे ख्वाजा का। आखिरी शेर समाप्त फरमाए। बताओ भाई बताओ माशाल्लाह। होता रहेगा होता रहेगा नहीं चलेगा, आपको बोलना पड़ेगा। कह दे सुभान अल्लाह। होता रहेगा उर्स हमेशा, होता रहेगा उर्स हमेशा, सजती रहेगी बज़्म सदा। होता रहेगा उर्स हमेशा, सजती रहेगी बज़्म सदा। कि होता रहेगा उर्स हमेशा, सजती रहेगी बज़्म सदा। हश्र तलक लहराता रहेगा, हश्र तलक लहराता रहेगा झंडा मेरे ख्वाजा का। हश्र तलक लहराता रहेगा झंडा मेरे ख्वाजा का। दुनिया वालों तुम क्या जानो रुतबा में